जब भी किसी सांप को चिड़िया के अंडे मिलते हैं वो बिना चबाए सीधे निगल जाता है। लेकिन एक चिड़िया ऐसी है जिसके अंडों को चाहकर भी सांप नहीं खा पाता। इस चिड़िया का नाम है पेंडुलिन टिट। ये अपना घोंसला पेड़ की पतली टहनी पर लटकाकर बनाती है ताकि शिकारी वहां तक पहुंच ही न पाए। और अगर कोई सांप किसी तरह घोंसले तक पहुंच भी जाए तो उसे अंदर अंडे नहीं मिलते, क्योंकि इस घोंसले में 2 कमरे होते हैं। एक कमरा जानबूझकर खाली रखा जाता है और दूसरा कमरा सीक्रेट होता है जहां असली अंडे सुरक्षित रहते हैं। यानी ये चिड़िया सांप को पूरी तरह बेवकूफ बना देती है।